So hey guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Rishabh and welcome to my YouTube channel Your Tech Consumer. So guys, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ एक पीसी बिल्ड के ऊपर। एंड गाइस, ये जो पीसी बिल्ड का बजट है वो 1 लाख रुपए है। एंड इस पीसी बिल्ड में स्पेशल ये है कि यार ये जो पीसी बिल्ड है ना, AMD के और NVIDIA के लेटेस्ट हार्डवेयर को लेके बनाया गया है। मतलब जिन लोगों के मन में डाउट्स थे कि Ryzen के 5000 सीरीज एंड 3000 सीरीज AMD के कार्ड्स, NVIDIA कार्ड्स के ऊपर, तो उन सारे डाउट्स को इस वीडियो में मैं क्लियर कर दूंगा। साथ साथ आपको पता लगेगा कि ये कार्ड्स के लिए कितनी पावर सप्लाई चाहिए, जो कि NVIDIA के नए कार्ड्स आए हैं, एंड वो किस किस बोर्ड में सपोर्ट करेंगे। वेल, इन्फॉर्मेशन और भी दे रखी है इंटरनेट पे, तो आप विस्तार में भी पढ़ सकते हैं, बट इस वीडियो में आपको काफ़ी कुछ आइडिया लग जाएगा। प्लस ये उन लोग के लिए भी है जो नए हार्डवेयर के साथ गेमिंग करना चाहते हैं, तो उनको आइडिया लग जाएगा कि इस नए हार्डवेयर पे वो किस तरह गेमिंग कर सकते हैं एंड वो कितना बजट स्पेंड करना पड़ेगा। सो गाइज, आई होप आपको इस वीडियो में सारे जो डाउट्स होंगे वो ये सब क्लियर हो जाएंगे। वेल गाइज, मैं मेरे चैनल पे ना पीसी बिल्डिंग, हार्डवेयर टेक्नोलॉजीज एंड डिफरेंट टॉपिक्स पे डिफरेंट वीडियोस बनाता रहता हूँ। तो अगर आपका भी इंटरेस्ट इन सब भी टॉपिक्स में से एक में है तो गाइज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिए। साथ साथ जो बेल नोटिफिकेशन है उसको दबा दिए, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो पोस्ट करूँ तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन बराबर पहुँचती रहे। एंड इस वीडियो में गाइज मैं अपने जो वेयर हाउस है उसको भी दिखाने वाला हूँ। साथ साथ ये वहीं पर पूरा पीसी शूट हुआ था, बिल्ड भी वहीं हुआ था, तो वो जो वीडियो है वो वहीं की होने वाली है। स्टूडियो पे बस मैं जैसे इंट्रो एंड आउट्रो शूट कर रहा हूँ आप सबके लिए। सो गाइस, वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं, बट सबसे पहले लेट्स रोल द इंट्रो। सो गाइस, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं बोलना चाहूँगा कि हमारे चैनल पे एक गिव अवे चल रहा है। सो अगर आपने अभी तक उस गिव अवे में पार्टिसिपेट नहीं किया है तो जाके फटाफट कर लीजिए, आप उसको मिस ना करें। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, साथ साथ आई बटन में लिंक दे रखा है, एंड गिव अवे से रिलेटेड जितने भी डिटेल्स हैं वो उसी वीडियो के अंदर हैं। तो आप जाके उस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा एंड गिव अवे में जरूर पार्टिसिपेट किए। साथ ही साथ गाइज, मैं ये बोलना चाहता हूँ कि आप में से काफ़ी सारे व्यूवर्स हमारी वीडियो को देखते हैं, एंजॉय करते हैं, बट गाइज आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते। तो गाइज प्लीज सब्सक्राइब करिए। आपके सामने एक स्क्रीन आ रही है, देख लिए कितने सारे लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं वीडियोस को एंजॉय करने के बाद। तो अगर आप पूरी वीडियोस देखते हैं, एंजॉय करते हैं, तो प्लीज यार सब्सक्राइब करिए, चैनल को सपोर्ट करिए एंड फटाफट हमारे 1000 सब्सक्राइबर कराइए। सो गाइज, आप में से जैसा कि काफी सारे लोग बोल रहे थे कि आपको हमारा स्टोर देखना, तो अभी गाइस जैसा कि मैंने पिछले बताया कि मैं स्टोर के बारे में बात करूंगा, तो अभी हम हमारे वेयर हाउस में है एंड स्टोर जल्दी ही ओपन हो जाएगा। वैसे स्टोर भी हमारा है लखनऊ में। तो अगर हम बात करते हैं, यहाँ पे आज बिल्ड करने वाले हैं एक पीसी बिल्ड को। एंड गाइस, ये पीसी बिल्ड हमारे ही लखनऊ के लोकल भाई ने लिया है। एंड ये जो पीसी बिल्ड है गाइज वो 1 लाख रुपए के आसपास है। एंड अगर इसको आप इन्हीं कंपोनेंट, सेम कंपोनेंट्स को ऑनलाइन बाय करेंगे तो आपको 1,10,000, 1,20,000 का भी पड़ सकता है। बट यहाँ पे ये अभी फिलहाल इसके प्राइसेस 1 लाख रुपए हैं। एंड मैं आपको भी डिटेल में बताऊंगा कि यहाँ पे मैं कौन कौन से पार्ट्स वगैरह यूज़ कर रहा हूँ। साथ ही साथ अगर आप ये पीसी बिल्ड परचेज करना चाहते हैं तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स दे दूंगा। साथ साथ अगर कॉन्टैक्ट्स नंबर वो भी रहेंगे, तो आप कॉल करके सेम पीसी बिल्ड या फिर अपने कस्टम कोटेशन वाला पीसी बिल्ड करा सकते हैं। वेल, आज ये पीसी बिल्ड मेरे साथ, बिल्ड करने के लिए मेरे साथ मेरा छोटा भाई आने वाला है, तो आज मैं आपको उसे इंट्रोड्यूस करा देता हूँ। तो गाइज़, ये मेरा भाई है अवनीत, एंड ये पीसी बिल्ड करेगा मेरे साथ इस बिल्ड को, एंड काफ़ी प्यारा बिल्ड होने वाला है, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना। सो गाइज़, अब हम बात कर लेते हैं इस पीसी बिल्ड के कंपोनेंट्स की। तो गाइज़, जैसे कि आप नीचे देख पा रहे हैं, सबसे पहले हम इसमें यूज़ करने वाले हैं NZXT की 750 वाट की पावर सप्लाई, जिसका मॉडल नंबर है C750। काफ़ी अच्छी पावर सप्लाई है। एंड मैं बताना चाहूँगा कि जितने भी हम इसमें कंपोनेंट यूज़ करने वाले, सारी की लिस्ट जो है कॉन्फ़िगरेशन में नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। साथ साथ उनके लिंक्स भी मिल जाएंगे, तो आप उनको भी चेकआउट कर सकते हैं ऑनलाइन जाके। एंड अगर इस बिल्ड में कैबिनेट की बात करें तो हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं डीपकूल की तरफ से आने वाला उनका मैट्रिक्स 55 मैश 4F। तो इसका पूरा मॉडल नंबर 4F है। एंड ये फुल मैश वाली कैबिनेट है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको फैंस देखने को मिलते हैं, ये फुल कंट्रोलेबल RGB फैंस हैं, काफ़ी अच्छे फैंस हैं, काफ़ी अच्छी कैबिनेट है बजट सेक्शन में, तो इसके बारे में भी वीडियो बना चुका हूँ। एंड अगर हम रैम की बात करें तो हम यहाँ ऊपर की तरफ देख सकते हैं रैम यूज़ करने वाले हैं 16 GB की एक सिंगल स्टिक है। एंड ये G-Skills की तरह होती है, काफ़ी अच्छा ब्रांड है, G-Skills के बारे में काफ़ी सारे लोगों को पता है, तो ये काफ़ी अच्छी रैम है, जिसके बारे में अभी मैं आपको डिटेल में बाद में बताऊँ किसी वीडियो में। एंड जैसे कि अब प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं Ryzen 5 3600। एंड गाइस, ये काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, जैसे कि काफ़ी सारे लोगों के मार्केट में बहुत ज़्यादा डिमांड है इस प्रोसेसर की। ये प्रोसेसर जो है मिल नहीं रहा काफ़ी सारे लोगों को मार्केट में, बट ये प्रोसेसर हम इस वाले बिल्ड में यूज़ करने वाले हैं, कहीं से जुगाड़ किया, सब कुछ स्टॉक में।
ठीक है, अब बात करते हैं स्टोरेज की। तो गाइस यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं ये ADAT की XPG स्टोरेज है, जो कि 512 GB की NVMe है। काफ़ी फास्ट एंड अच्छी स्टोरेज डिवाइस है, तो आप इसको भी अपने बिल्ड्स में लगा सकते हैं। काफ़ी अच्छी डिवाइस है। एंड अगर HDD की बात करें तो यहाँ पे Toshiba की 1 TB की हार्ड ड्राइव यूज़ कर रहे हैं हम लोग। अब यार बात करते हैं इस बिल्ड के जान के बारे में। तो जो इसकी जान है, इसका दिल है, वो है Inno3D का Twin XOC 3060 Ti कार्ड। एंड काफ़ी प्यारा कार्ड है। इस बार की Inno3D के डिज़ाइंस वगैरह काफ़ी ज़्यादा अच्छे आए हैं। एंड ये जो कार्ड है मुझे भी पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद है। मन तो कह रहा उठा के लेके भाग जाऊँ, बट ठीक है, वो बाद में देखेंगे कभी। खैर ये कार्ड हम लोग यूज़ करने वाले हैं। एंड जो बोर्ड हम इस बिल्ड में यूज़ करने वाले हैं वो है MSI की तरफ से उनका B450 Tomahawk Max। एंड काफ़ी अच्छा बोर्ड है एंड काफ़ी ज़्यादा बिकता है ये बोर्ड। मैंने इसको मार्केट में बहुत ज़्यादा बिकते हुए देखा है। तो अगर आप एक अच्छा गेमिंग PC बिल्ड कर रहे हैं तो ये वाला मैं बोर्ड आपको रिकमेंड करूंगा। साथ ही साथ आप B550 के काफ़ी सारे बोर्ड आ चुके हैं मार्केट में, तो अगर आप वाला बिल्ड करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है काफ़ी सारे वीडियोज़ का, आप उनको चेकआउट कर सकते हैं। वेल फटाफट अब हम लोग PC बिल्ड स्टार्ट करते हैं। और अगर वीडियो को लाइक नहीं करते तो वीडियो को लाइक कर दो यार। सो गाइस जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि PC बिल्ड जो है पूरा तैयार हो गया हुआ है एंड काफ़ी खूबसूरत सा लग रहा है। एंड ये जो लाइट्स है वो आप कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है, आगे बटन दिया, बट आप सॉफ्टवेयर से भी कंट्रोल कर सकते हो उनके बाद में। एंड हमारा PC बिल्ड कुछ देखने में ऐसा लग रहा है। तो फटाफट अभी हम इसमें विंडोज़ वगैरह इंस्टॉल करेंगे एंड इसको फिर चालू करके देखेंगे कि कैसा दिखता है। बाकी इसके जो ड्राइवर्स वगैरह वो भी इंस्टॉल करे जाएंगे इस पर। एंड आप यार बताओ ये Inno3D कार्ड कैसा लग रहा है आपको देखने में। ऐसे जूम करता हूँ इस पर थोड़ा सा, तो ये बहुत प्यारा सा लग रहा है। बट हाँ, अगर ये थोड़ा और RGB होता तो ज़्यादा अच्छा लगता, बट ठीक है, इन्होंने ब्रांड पे अपना Inno3D पे RGB वाला लगा के रखा है। सो गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हैं फाइनली बिल्ड पूरा बन चुका है एंड हमारा CPU देखने में कुछ ऐसा लग रहा है। एंड ये बिल्ड जो है वो 1 लाख से 1,10,000 रुपये के आसपास अगर आप ऑनलाइन लेने जाएंगे तो आपको इस तरीके से पड़ेगा। तो ये पूरा इस तरीके से बिल्ड है। एंड आप इसमें जो है बजट सेक्शन की गेमिंग वगैरह कर सकते हैं, या मिड गेमिंग कह सकते हैं। बजट सेक्शन का बिल्ड है, मिड गेमिंग कर सकते हैं, थोड़ी हाई एंड गेमिंग कर सकते हैं। इट डिपेंड करता है कि आप कौन सा गेम खेल रहे हैं, क्योंकि हर गेम ऑप्टिमाइज़ नहीं होता। तो गेमिंग के लिए भी है। एंड ये हमारे अभिषेक भैया हैं, वो इसके लिए यहाँ पे 3D वर्क करेंगे एंड वीडियो एडिटिंग वगैरह इसको करेंगे। तो उसके लिए भी 3060 Ti एक डिसेंट कार्ड है जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप भी इस तरह का कुछ बिल्ड बना रहे हैं तो आप हमें कॉल वगैरह कर सकते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दिए हैं, आप वहाँ पे भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। मैं सारे पार्ट्स के जो लिंक्स वगैरह हैं एंड नेम वगैरह है मैं सारे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप बाद में देख सकते हैं पूरी तरीके से। सो आई होप गाइज आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से ज़रूर कर लेना
और गाइज हमको बताओ कि आपका बजट क्या है पीसी बिल्ड को लेके, साथ साथ आप कैसा पीसी बिल्ड करना चाहते हो। एंड अगर आप पीसी बिल्ड करवाना चाहते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक एंड कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है, आप सीधा में कॉल करके अपना कस्टम कोटेशन देके पीसी बिल्ड करवा सकते हो। आपको काफी अच्छे प्राइसेस मिल जाएंगे। साथ साथ जो भी सारे कंपोनेंट्स इस पीसी बिल्ड में यूज किए गए हैं उनका मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, साथ साथ पूरा डिस्क्रिप्शन में पूरा एक्सप्लेन कर दूंगा, वहां पे सारे नाम लिखे रहेंगे। तो अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन जाके चेकआउट कर सकते हैं। साथ अगर गाइस अगर आप ऑनलाइन कुछ भी शॉप करते हैं अमेज़न से, तो नीचे चैनल के लिंक दिए, वहां से जाके कुछ परचेज करिए ताकि हमारे चैनल को सपोर्ट मिलता रहे एंड इसी तरह का सपोर्ट दिखाते रहिए। वेल गाइस, ये वीडियो जो है अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए जिनको इस तरह के टॉपिक्स में इंटरेस्टेड हो, और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ अपने जो वैल्यूएबल फीडबैक्स है वो भी कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। वेल गाइस, इस वीडियो के लिए इतना ही एंड मैं आपको मिलता हूं एक नए वीडियो में। तब तक टेक केयर एंड आज नेक्स्ट टिल देन पीस।